व्हाट्स अप गाइस, कैसे आप सब। फॉर द फर्स्ट टाइम एवर मैं एक्साइटेड हूँ बिकॉज मैं आज आपको रेकमेंड करने वाला हूँ ईयरफोन्स जो कि वायरलेस हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, दीज आर नॉइज शॉर्ट्स रश ईयरफोन्स। वायरलेस ईयरफोन्स है, इसके काफी सारे अच्छे अच्छे फीचर्स है। आज मैं आप लोगों को इसकी अनबॉक्सिंग एंड इसके बेसिक फीचर्स के बारे में बताने वाला हूँ। सो गाइस, एज यू कैन सी यहाँ पे शॉर्ट्स रश लिखा हुआ है एंड इसके कुछ बेसिक फीचर्स है जो इसके बॉक्स पे लिखे गए हैं, जैसे कि सिक्योर ई स्पोर्ट फिट ईयरफोन्स है जो कि ऑब्वियसली आपका जो सपोर्ट होता है ईयरफोन्स का वो दिया गया है। 6 आवर ऑफ प्ले टाइम है इसमें, 3 इक्वलाइजर मोड्स है, वाटर रेजिस्टेंट है एंड फुल टच कंट्रोल। सो गाइस, इसके जो बेसिक फीचर्स थे ये दिए गए हैं इसके बॉक्स पर। आई एम सुपर एक्साइटेड बिकॉज इसमें 2 मोड्स है जो मुझको बहुत एक्साइटिंग लग रहे हैं। वन इज लो लेटेंसी मोड जो कि वायरलेस वाले किसी भी डिवाइस में बहुत रेयर होता है, एंड द अदर वन इज फुल टच कंट्रोल जो कि मुझे देखना है कि क्या है। सो लेट्स अनबॉक्स दिस ब्यूटीफुल ईयर सेट। डिस्काउंट कूपन, गेटिंग स्टार्टेड विद इट का एक मैनुअल है, अल्कोहल पैड है डिसइंफेक्ट करने के लिए, वन टाइम यूज। दीज आर द थिंग्स गिवन अलोंग विद द ईयर सेट जो इस बॉक्स के अंदर है। बहुत ही अच्छा बॉक्स है नॉइस का, एज यू कैन सी राइट नाउ। एक चार्जिंग पोर्ट दिया गया है, तो इसको अगर हम ओपन करें यू कैन सी हियर आर द 2 ब्यूटीफुल ईयर पीसेस। सिल्वर कलर का है, इसको यहाँ कनेक्ट करके आप चार्ज कर सकते हैं। सो एज यू कैन सी राइट नाउ मैंने निकाल लिया। दीज आर द ईयर पीसेस एज यू कैन सी। जो इसका मटेरियल है काफी अच्छा है, एज यू कैन सी ये जो शाइन हो रहा है इसका मतलब है ये प्राइमरी ईयर सेट है। इस वाले को अपने ब्लूटूथ से कनेक्ट करना है हमारे फोन के साथ। ये जो आपको सपोर्ट दिया है इस ईयर सेट के साथ, ये व्हाइल यू आर रनिंग या जिम कर रहे हो आप, तब आपको बहुत काम आता है। अब मैं इसको पहन के देखता हूँ एक बार कि ये कैसा लगता है। एंड ऑल्सो इसका मटेरियल भी बहुत अच्छा है, काफी स्मूथ है, सिलिकॉन मटेरियल है, बहुत बढ़िया है। So guys, इसके जो 2 फीचर है जिनके बारे में बात कर रहा था, वन ऑफ देम इज फुल टच कंट्रोल। नॉइस का सिंबल बना हुआ है, यहाँ पे आप टच ऑपरेट कर सकते हो फॉर डिफरेंट पर्पसेस। दोनों ईयर पीसेस पे एक पोर्शन दिया है जहाँ पे आप टच करके कंट्रोल कर सकते हो वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन, एटसेट्रा एटसेट्रा। सबसे इंपॉर्टेंट, गेमिंग मोड ऑन। गेमिंग मोड ऑन करने के लिए आपको जो राइट वाला ईयरफोन है, सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने राइट साइड में ईयर सेट पहने रखे हैं मेरे। 3 टाइम्स यहाँ पे टैप करना है एंड गेमिंग मोड एक्टिवेट हो जाता है। दिस इज वन ऑफ द बेस्ट पार्ट्स इसके बारे में। एंड लो लैटेंसी मोड है, मतलब जो भी आप गेम खेल रहे हो बिल्कुल भी साउंड का लैग इसमें नहीं होने वाला है। एंड दीज आर रियली रियली गुड बिकॉज चाहे वो कोई भी गेम हो, अगर लैग होता है तो वो एक्सपीरियंस बिगाड़ देता है। Over, you just can't breathe. Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Then I would definitely recommend these ones. Apart from this, for all the music lovers, अगर आप किसी भी ईयर सेट पे 4 बार टैप करेंगे तो इक्वलाइजर मोड्स ऑन कर देता है। रॉक, क्लासिक एंड पॉप आप गाने सुन सकते हो, इस पे एंजॉय कर सकते हो अलग अलग मोड्स के साथ। सो गाइज, आई होप यू लाइक द वीडियो एंड द प्रोडक्ट बिकॉज मुझे तो बहुत पसंद आया ये वाला नॉइस का wireless ear set. Purchase this from the link in the description below and make sure to drop a like and subscribe to my channel if you like this product. Bye bye. एक प्रोडक्ट अपनी मुर्गी है, गोल्डन अंडा देती है। किसी को पता है, को पता चलेगा। जल्दी लूटो तो तब लोग जल्दी जल्दी जल्दी। अबे तू मेरी नकल करता है। आ गया साउंड। अबे बस इसमें आ गए सारे लोग बाइक में। कहाँ पे? चलो ना भाई, पुश करते हैं। हाँ, इसी में था वो। अरे अरे नेड आ रहा है भाई, निकल जाओ यहाँ पे, एक और नेड आएगा। आखिरी बंदा थोड़ा सा राइट में कहीं पे। अबे साउंड चला गया मेरा, रुको। ओबीएस डिस्कनेक्ट हुआ। ऑलराइट चलो। हाँ इधर ही हूँ।
1 HP है वो। क्या कर रहा हूँ मैं? सीन ही नहीं है ब्रो, इधर रुकने वाला सीन था ही नहीं, गाड़ी नहीं थी तो ये तो होना ही था। शांत। 6 से गलत जगह पटक गया। पूरा लगता है इधर इधर। नाइस लूटना। मार मार फ्री किल, अरे मार, अरे आगे सामने वाले देखो कवर। साले जिंदगी लूट में निकल जाएगी तेरी। मार दिया इसने शायद, नहीं नहीं बढ़िया बढ़िया ओपी ओपी। बस लाइन से भाई ओ भाई ओपी ओपी हील कर भाई, हील कर ओपी क्या भाई। डब्बे भाई, लाशें बिछा दी बे। बना सारी इधर ही ओ भाई मॉडल जनाजा निकाल दिया भाई। दूर से कुछ नहीं है लौंडे को, एक दूसरे से लड़ पड़ी गए, उसको। एक दूसरे से लड़ गए। दोनों नॉक हो गए। ये स्कार पंच भी बाहर से नॉक हो गया। एक और गाड़ी आ इसको गई। भी। ये ऊपर गया एक शायद, अरे वहीं पे इधर ही भाग। भाई अब लालच मत कर लूट की भाई। एक पे एक बूस्टर मत आ गया भाई, क्या रुक पड़ेगी। हील कर ले इधर ऊपर रुक के। मरेगा तू मत जा, वो भी बहुत बंदे आ रहे। अरे एक नंबर। मत खिड़कियों से खाएगा अब, बस बैठ जाए इधर। ओ भाई 11 लौंडे पेल लिए नीचे मटन चिकन चाहिए भाई, चिकन चाहिए, बैठा रहा इधर ही बैठा रहा। छाना भी मत गलती से। छेद से ना पड़ जाए, देखते रहना। वो दोनों पेड़ दोनों ओ भाई पूरा डाल। एक और नीचे। एक और पीट। ओ भाई भाई क्या नहीं वो आ गया। भाग ऊपर। पड़ी उसको पड़ी। डब्बे देख भाई, डब्बे देख। ओ भाई गलत भसड़ भाई, गलत। ये छेद से नेड़ वेड़ ना डाल दे। नेट नहीं गलत। ओपी ओ भाई ओपी भाई। ओए यार। यार इतने भाई खेल के मजा आ गया भाई। मॉडल भाई क्या भाई मारा है करना। बे। ओ भाई कुत्ता बना दिया हमें, मतलब भाई वो स्टेयर्स के ना हर एक स्टेप पे लाश बिछी थी, हर एक स्टेप पे। ओ भाई बाद में अरे भयंकर एफ होगा। क्या हुआ, क्या दिखा रहे थे? करो। पलट गया भाई। कैसा लगा? ओ भाई क्या पकड़ा है हवे में वापस। क्या कैसे किया? गेट आउट गेट इन दबाने का क्या सेम टाइम पे? हां भैया एकदम ही तेज। दिखाओ मेरे को करके अभी। चलो हां बैठो मैं तो बोलता हूँ अब बाइक लेके पानी की तरफ जाओ और एग्जिट करके इसको डाल दो पानी। क्या हाल रे भाई पर? अरे बड़े भाई एकदम बढ़िया, आप बताओ क्या खबर? हम तो एकदम मजे में। Nope. पूरा बूम अरे बूम। टपक गए। इस बार ही नहीं हुआ।
क्या हुआ? मेरा वजन ज्यादा है, स्पीड नहीं बढ़ रही गाड़ी की। पीछे भारी वेट है बॉटल, थोड़ा सा यार थोड़ा मैनेज करना पड़ेगा। फिर से ट्राई करोगे? ऐसे अगर प्रैक्टिकल देखा जाए तो वो वाइपर का ज्यादा वेट है।